हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं राहुल और मैं आप लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल जिन्हें नॉलेज जंक्शन पे। दोस्तों, आज के इस सेशन में हम लोग एशिया कॉन्टिनेंट के कुछ देशों के राजधानियों पे चर्चा करेंगे। हम लोग जानेंगे कि उन देशों की क्या राजधानियां हैं। अक्सर इस तरह के क्वेश्चंस अभी के एग्जामिनेशंस में पूछे जाते हैं, तो आज के इस सेशन का कंप्लीट लाभ उठाने के लिए इस सेशन के अंत तक बने रहे ताकि आप लोगों को कोई भी पॉइंट मिस ना हो। चलिए दोस्तों, हम लोग आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1, बहरीन की राजधानी है ए लोमे, बी मनामा, सी रियाद या डी असमरा। दोस्तों, आप लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं अगर आप लोगों को पता हो तो। दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी है मनामा। बहरीन की राजधानी है मनामा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2, ब्रुनेई की राजधानी क्या है? ए बंदरसेरी, बी मकाऊ, सी हनोई या डी मसेरू। दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए है बंदरसेरी। ब्रुनेई की राजधानी बंदरसेरी है। चलिए दोस्तों, हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 3, लेबनान की राजधानी है ए लेबनान, बी बेरूत, सी बिसाऊ या डी अबूजा। दोस्तों, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जामिनेशन में ये क्वेश्चन आ सकता है। फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी है बेरूत। लेबनान की राजधानी है बेरूत। ये एशिया का एक देश है लेबनान, उसकी राजधानी है बेरूत। चलिए दोस्तों, हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 4, दक्षिण कोरिया की राजधानी क्या है? ए प्योंगयांग, बी बंजुल, सी मोरोनी या डी सियोल। दोस्तों, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी है सियोल। जैसा कि आप लोगों ने सोचा होगा, दक्षिण कोरिया की राजधानी है सियोल। चलिए दोस्तों, हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 5, उत्तर कोरिया की राजधानी है ए प्योंगयांग, बी सियोल, सी बेरूत या डी अस्ताना। दोस्तों, आप लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए है प्योंगयांग। उत्तर कोरिया की राजधानी है प्योंगयांग। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6, मलेशिया की राजधानी है ए लुसाका, बी अबूजा, सी कुआलालंपुर या डी मनीला। दोस्तों, ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए एक इजी क्वेश्चन हो सकता है। फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी है कुआलालंपुर। मलेशिया की राजधानी है कुआलालंपुर। चलिए दोस्तों, हम लोग अगला क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 7, मालदीव की राजधानी है ए मस्कट, बी माले, सी लुआंडा या डी सिंगापुर। दोस्तों, मालदीव एशिया का एक द्वीपीय देश है। ये एक सबसे छोटा, एशिया का सबसे छोटा देश है मालदीव। एंड मालदीव की राजधानी है माले। मालदीव की राजधानी है ऑप्शन बी माले। चलिए दोस्तों, हम लोग अगले क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 8, मंगोलिया की राजधानी क्या है? ए उलान बटोर, बी मंगोल, सी सियोल या डी यंगून। फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए है उलान बटोर। मंगोलिया की राजधानी है उलान बटोर। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9, जॉर्डन की राजधानी है ए जेरूसलेम, बी अम्मान, सी तिब्लिसी या डी बगदाद। फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी है अम्मान। जॉर्डन की राजधानी है अम्मान। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 10, इंडोनेशिया की राजधानी है ए डोडोमा, बी कंपाला, सी अबूजा या डी जकार्ता। दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी है जकार्ता। इंडोनेशिया की राजधानी है जकार्ता। दोस्तों, इंडोनेशिया वर्ल्ड का सबसे बड़ा द्वीप समूह है। ये वर्ल्ड का सबसे बड़ा द्वीप समूह है इंडोनेशिया। चलिए दोस्तों, हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 11, ओमान की राजधानी क्या है? ए मस्कट, बी दिल्ली, सी ताइपे या डी अशखाबाद। दोस्तों, ओमान की राजधानी है मस्कट, ऑप्शन ए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए मस्कट। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 12, फिलीपींस की राजधानी है ए मनीला, बी दोहा, सी अस्ताना या डी अंकारा। दोस्तों, फिलीपींस एक आइलैंड कंट्री है एशिया का और फिलीपींस की राजधानी है ऑप्शन ए मनीला। मनीला है फिलीपींस की राजधानी। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 13, वियतनाम की राजधानी है ए लाओस, बी साना, सी हनोई या डी बिस्केक। दोस्तों, वियतनाम की राजधानी है ऑप्शन सी हनोई। हनोई वियतनाम की राजधानी है। चलिए दोस्तों, हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर 14, यमन की राजधानी है
ए डकार, बी साना, सी दोहा या डी नियामी। दोस्तों यमन की राजधानी है ऑप्शन बी साना। यमन की राजधानी है साना। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15, कजाकिस्तान की राजधानी है ए अस्ताना, बी बिश्केक, सी दुशानबे या डी रीका। दोस्तों कजाकिस्तान की राजधानी है अस्ताना। ऑप्शन ए इसका इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए है, यानी कि कजाकिस्तान की राजधानी है अस्ताना। दोस्तों आप लोगों को आज का ये सेशन कैसा लगा कमेंट करके आप लोग बताएं। अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया है तो कृपया इसे अपनी तरफ से एक लाइक कर दे तथा अपने अन्य दोस्तों के साथ शेयर कर दे। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को इसी तरह की वीडियोस रेगुलरली मिलती रहे। धन्यवाद। सी यू नेक्स्ट टाइम।